देखो देखो दोस्तों, लाखों के आईफोन इस कवर द्वारा गिरने से कैसे बच जा रही है। क्या यह सच में कवर द्वारा लाखों का आईफोन गिरने से बच जाएगा? इसे जांच करने के लिए ये गरीब लड़का पापा के पैसा चुराकर बाजार से ये मैजिक कवर अपने आईफोन को गिरने से बचाने के लिए ले आता है और इसे अपनी मोबाइल में बढ़िया से सेट करके लड़का अपने टेबल की ऊंचाई 2 गुना कर लेता है। अब इस पर चढ़कर 1 2 3 करके मोबाइल को नीचे गिराता है। तो आगे आईफोन को ऊंचा से गिराने पर आईफोन के साथ कुछ ऐसा गजब हुआ जिसे देखने से पहले। बेटे, मुझे इग्नोर मत करना। मैं दुर्गा माता हूँ। आज जो भी मुझसे मांगेगा मैं तुम्हें दूंगी, मगर तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को 1 लाइक कर फॉलो करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माता दी जरूर लिख देना। लास्ट में लड़का ने सच में जब आईफोन को ऊंचे टेबल से गिराया तो कवर इसे अच्छी तरह से शील कर लेता है और इससे लाखों का आईफोन बच जाता है।